गुड मॉर्निंग दोस्तों। सुबह सुबह आ गए मशीन के पास और भाई मशीन में थोड़ी सी करी हमने सफाई। और भाई सफाई करके भाई निकल गए एक फैक्ट्री के अंदर जहाँ पर हमें करनी थी गाड़ियाँ अनलोडिंग। तो आ गए भाई शंकर और हम दोनों गाड़ी को अनलोडिंग करने के लिए। तो मशीन को हमने ट्रेलर के अंदर चढ़ाया और भाई करने लगे गाड़ियों को खाली। गाड़ी खाली करके भाई हमने माल को थोड़ा सा एक साइड धकेला और भाई मशीन को हमने यहीं खड़ी कर दी थी क्योंकि हमारी एक मशीन ऑलरेडी यहीं पर खड़ी रहती है। तो वो भी खड़ी थी क्योंकि काम नहीं था हमारे पास, तो वो मशीन यहीं पर खड़ी थी तो हमने इसको भी यहीं पर खड़ी कर दी। और शाम हो गई थी तो हम भाई निकल गए थे घर के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।